ये है कसौल का नेचर पार्क और ये सामने लिख रहा है आई लव कसौल। और ये जो नेचर पार्क है बहुत ही खूबसूरत है। इसके पीछे का व्यू आपको कुछ इस तरह है और यहाँ से ना आप रिवर साइड भी जा सकते हैं, ज़बरदस्त है। और वो पीछे लिखा है आई लव कसौल, इसको पूरा मैं घूम करके दिखाता हूँ, ज़बरदस्त है। और वहाँ से सामने जो आपका जो खाद का पंजा बनाया है वहाँ से आप नीचे रिवर साइड भी जा सकते हैं। और ये कसौल का नेचर पार्क है। कसौल इतनी शांत जगह है, ज़बरदस्त जगह है कि बस कुछ पूछे यदि शांति चाहते हैं और मौसम का मजा लेना चाहते हैं तो आप कसौल आइए। और कसौल में ऊंचे ऊंचे देवदार के पेड़ जो आप देखें ना, ये देखिए, और यहाँ पर सूरज नहीं आता है। बहुत अच्छी जगह है और बहुत ही खूबसूरत है। तो आई रिकमेंड टू, अगर आप हिमाचल आ रहे हैं तो कसौल जरूर